लो ध्यान दर दो तीर नेत्र गणेश जी महाराज रिद्धि सिद्धि शुभ लाभ सहित पधारो शुभ लाभ तो है बहन बेटा के जन्म जीरा रिद्धि सिद्धि है बहन की दुगया आप सबन ले पधारो विराजमान हो आज आके मीची रखो रणथंबोर में ध्यान रखो गणपति की सेवा मंगलमय और सेवा से सभी गण करे तीन लोग 33 देवता द्वार गड़े सब अर्ज करे रिद्धि सिद्धि दक्षिण वाम विराजे और आनंद सो चमर करे धूप दीप और लिया आरती भक्त गड़े सब अर्ज करे गुला मोदक भोग लगते है मोस भगवान चढ़े करे सौम्य रूप सेवा करे सभी गण करे आनंद दाता बैठे आसन इंद्र अप्सरा नित्य करे वेद ब्रह्मा विष्णु ज्ञान को विघ्न विनाशक नाम धरे एक दंत गजवंदन विन्याय एक तीर्य वन रूप अनु धरे पंचम समुद्र पुष्टे देख चंद्रमा ऐसे करे देश राप से चंद्र देव को कला इन तत्काल करे 14 लोग में